आज दोबारा से आ जाते हैं टेक्नीशियन बैटरी को चेक करने के लिए। बैटरी को बल्ब लगाकर चेक किया तो 30 मिनट में ही बैटरी की जान निकल जाती है। तो अब इस बैटरी को अंडर वारंटी चेंज करवाने बांधा जाना था। अगले दिन हम बैटरी को खोल करके स्कूटी में रख करके बांधा निकल जाते हैं मोरन बैटरी के शोरूम पर पहुंचने पर तुरंत ये लोग बैटरी को चेंज कर लेते। हमारी बैटरी 150 एम्पियर की थी, इनके पास 150 एम्पियर की बैटरी अवेलेबल नहीं होने से 200 एम्पियर की बैटरी ले लेते और हमको उसका एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ता है। एक्स्ट्रा चार्ज दे करके पुरानी बैटरी को उतरवा कर नई बैटरी को स्कूटी में रखवा करके होटल से कचौड़ी पैक करवाते हुए हम अपने रूम के लिए निकल आते हैं। रास्ते में ट्रक का भयंकर एक्सीडेंट हो गया था। एक्सीडेंट से ट्रक का पूरा मॉडल चेंज हो जाता है। ट्रक को देखते हुए हम अपने रूम आ जाते हैं। बारी थी बैटरी की अनबॉक्सिंग, तो देसी चाकू से हम इसकी अनबॉक्सिंग कर देते हैं, इसका इंस्टॉलेशन कर देते हैं। आप लोग कमेंट करके बताइए आपके पास कौन सी कंपनी की बैटरी लगी हुई है।